हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल RV_A2Z वीडियोज़ में। तो आज मैं फिर एक नए टॉपिक के साथ वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए। तो देख सकते हैं कि ये जो है मेरा रिम, किसी ने आके मुझे साइड से टक्कर मार दी थी, जिसके कारण मेरा ये रिम यहाँ से थोड़ा सा देख सकते हैं थोड़ा सा दब गया है। तो दोस्तों, टॉपिक ये नहीं है, टॉपिक ये है कि मैं इस पहिए को चेंज करूँगा। तो मेरे कई भाइयों को पहिया चेंज करने आता होगा, बट जिन्हें नहीं आता है या थोड़ा आइडिया अगर मेरी वीडियो से मिल जाता है तो मेरे लिए ये वीडियो बनाना काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो मैं पहिया चेंज करने के लिए आपको बताऊंगा। इस वीडियो का टॉपिक यही है, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। मैं आपको बताता हूँ कि पहिया चेंज करने का सही तरीका क्या है, या आपका टायर पंचर भी हो जाता है तब भी आपको पहिया चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है दोस्तों। जैसे ये देखिए, ऊपर का कवर है, इसको पहले निकाल लें। और मेरा फंस गया है तो हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत हो निकालने में, नहीं तो काफ़ी इजीली निकल जाता है। जब तक मैं इसे निकालता हूँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मेरा जो भी नए वीडियोज़ आएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और अगर मेरे वीडियोज़ पसंद आते हैं तो लाइक कीजिए, और जिन्हें भी ज़रूरत होती है उन्हें शेयर कीजिए। देखिए, निकालता हूँ। ये बस ऐसे फंसा रहता है, ये कवर होता है, व्हील कवर। इसे खींच के निकालता हूँ, देखता हूँ निकलता है कि नहीं। ये देखिए, निकल गया है। और इसे निकालते हैं। ये थोड़ा सा रिम में फंस गया है दबने के कारण, नहीं तो बहुत इजीली निकल जाता है। सब तरफ से निकल गया है। दोस्तों, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, एक हाथ से निकाल रहा हूँ, थोड़ी दिक्कत हो रही है। मैं वीडियो को पॉज करके इसे निकालता हूँ, फिर आगे आपसे वीडियो में बात करता हूँ। या निकल जाए इसे, ये शायद टूट जाएगा, शायद लगता है, क्योंकि यहाँ देख रहे हैं ये दब गया ना। ये आपका व्हील कवर भी टूट गया, टेढ़ा हो गया, और रिम भी दब गया है यहाँ से। देख सकते हैं आप, मेरा कवर तो निकल गया है, लेकिन यहाँ जो गौर से देखिए, ये रिम दबा है तो रिम में ये कवर भी दब गया है, इसलिए यहाँ से निकल नहीं पा रहा है। नहीं तो ये इजीली निकल जाता है। वैसे इसमें ग्रूव्स में फंसे होते हैं, तो इसको मुझे ज़बरदस्ती निकालना पड़ेगा। हो सकता है ये मेरा कवर टूट जाए, तो मैं इसे भी बदलना पड़ेगा मुझे। अभी दोस्तों, मुझे गाड़ी की ज़रूरत है, इसलिए मैं इसमें स्टेफनी लगा दूंगा इसे चेंज करके। बाद में इसे सही करवाऊंगा इस रिम को। दोस्तों देखिए, थोड़ा ज़बरदस्ती निकाला है मैंने इसे। थोड़ा सा यहाँ से देख सकते हैं आप, थोड़ा सा टेढ़ा सा हो गया है। अगर ये स्टेफनी वाला व्हील जो लगाऊंगा उसमें ये कवर लगेगा तो लगा दूंगा, नहीं लगेगा तो रहने दूंगा। यहाँ देखिए, इसकी कंडीशन देखिए, थोड़ा सा रिम ये टेढ़ा हो गया। तो मैं इसे अभी चेंज करता हूँ। लेकिन पहिया चेंज करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जो मैं आपको बता दूँ। ये इसके 4 बोल्ट हैं। देखिए, पहिया चेंज करने के लिए आपको जैक तो लगाना ही पड़ेगा, लेकिन जैक लगाने से पहले इन चारों पहिए इस पहिए के चारों बोल्ट को ढीला कर लें, क्योंकि अभी ये फ्लोर पे है, तो आपको इसे खोलने में एक बेस मिलेगा, एक सपोर्ट मिलेगा। लेकिन आप अगर जैक पे उठा लेंगे और तब खोलने चलेंगे तो आपको वो बेस, वो सपोर्ट, वो जो एक ताकत लगती है वो नहीं लग पाएगी। इसलिए पहले इसे ढीला कर लें, फिर जैक लगाएं। तो मेरा जैक मेरे कार की डिक्की में रखा हुआ है, स्टेफनी भी कार की डिक्की में। चलिए वहाँ से निकालते हैं, और फिर जैक को भी कैसे लगाना है, कहाँ लगाना है, और फिर कैसे उसे इस्तेमाल करना है, वो भी मैं बताऊँगा। दोस्तों देखिए, स्टेफनी, हाँ, एक हाथ से वीडियो बनाता हूँ और एक ही हाथ से काम करता, थोड़ा दिक्कत होता है। देखिए, स्टेफनी रखा हुआ है, स्टेफनी के नीचे ये जैक है। ये देखिए, जैक दिख रहा होगा आपको। लेकिन एक हाथ से वीडियो बनाऊंगा, एक हाथ से निकालूंगा, तो थोड़ा सा मैं कोशिश करता हूँ, अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो मैं वीडियो पॉज करके निकालूंगा। ये देखिए, ये बोल्ट पे रहता है ये स्टेफनी टाइट की, जिससे कि गाड़ी जब आप चला रहे हो तो स्टेफनी पीछे हिले डुले ना, उछले ना, इसलिए इस बोल्ट पे रहता है। ये बोल्ट खोल लीजिए, ठीक है, खुल जाओ, सिम सिम। ये देखिए, खुल गया है। अब ये स्टेफनी निकालूंगा, स्टेफनी निकालूंगा तो मुझे जैक भी निकल जाएगा, और मुझे दोनों की ज़रूरत है। देखिए, स्टेफनी निकाल ली है मैंने, और मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जैक कहाँ रखा हुआ है। देखिए, ये जैक रखा हुआ है, इसमें अच्छे से फंसा के इसे थोड़ा सा लूज़ करके। वैसे तो ये ऐसे ही रख दिया होगा मैं, कभी मैंने जल्दीबाजी में, नहीं तो ये अच्छे से इसके अंदर होता है, ऐसे अंदर जाता है। और इसको टाइट कर देंगे इस तरफ से, तो टाइट हो जाता है। ये भी हिलता डुलता नहीं है। ये पता नहीं किस चीज़ का है गिरा हुआ, किस चीज़ का खुला हुआ, मुझे भी आइडिया नहीं।
और बाकी फर्स्ट एड बॉक्स जो मिलते हैं वो ऐसे पड़े हुए हैं, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। इसके साथ आपको भी टूल्स मिले होंगे, मुझे भी मिले हैं। इस टूल्स का यूज़ होगा अभी ये जैक लगाने के लिए और आपके पहिए खोलने के लिए। चलिए इसे भी निकालता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने जैक निकाल लिया है और टूल्स भी निकाल लिए हैं। मुझे तो यही 3 टूल्स मिले थे, आपको भी शायद यही मिला होगा, जिसमें से ये तो एक टोइंग हुक है, इसकी अभी ज़रूरत नहीं, तो इसको साइड रखते हैं। इससे आपका बोल्ट खुलेगा और इससे आपको जैक लगाने में मदद मिलेगी। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल जैसे मैंने बोला था, इस बोल्ट को पहले ढीला कर देना है, तो मैं इसे ढीला कर देता हूँ थोड़ा थोड़ा, जिससे कि आप जब जैक लगाएंगे उसके बाद आपको ये बोल्ट खोलने में आसानी हो। एक्चुअली एक हाथ में मोबाइल पकड़ के एक हाथ से मतलब खोलने में ये मुझे ढीला करने बन नहीं रहा था, इसलिए मैंने थोड़ी देर वीडियो को पॉज कर दिया था और मैंने इन चारों नट को थोड़े थोड़े ढीले कर लिए हैं, जिससे कि जैक लगाने के बाद ये आसानी से हाथ से खुल जाए। अभी आपने देखा होगा मैंने पैरों का इस्तेमाल किया, थोड़ा सा पैरों का इस्तेमाल कीजिए। अच्छा, पहिया लगाते समय इतना ज़्यादा भी टाइट मत कर दीजिएगा कि कभी आपको चेंज करना पड़े, खोलना पड़े तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। कुछ लोग क्या होते हैं, पैरों से चढ़ के एकदम इतना ज़्यादा टाइट कर देते हैं कि नेक्स्ट टाइम खोलने का जब टाइम आता है तो बहुत परेशानी होती है। ऐसा नहीं करना है। मुझे बहुत ज़्यादा जोर नहीं लगा, थोड़ा सा मैंने पैरों का इस्तेमाल किया, आसानी से खुल गए, लेकिन एक हाथ से वीडियो बना रहा था तो थोड़ी सी परेशानी हो रही थी, इसलिए मैंने वीडियो को पॉज कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ जैक कहाँ लगाना है। पहले ये बता देता हूँ जैक कहाँ लगाना है। ठीक है, उसके लिए थोड़ा सा गाड़ी के नीचे देखना होगा। ये आप देख सकते हैं, ये रहा, ये देखिए, ये लोहे का है। ये हर एक पहिए के पास मिलेगा, आगे वाले पहिए के पीछे और पीछे वाले पहिए के आगे। तो मैं इसे यही कहना चाहता हूँ कि देखिए ये जिस तरह से बना हुआ है, और जैक देखिए, जैक में भी ये ग्रुप बना हुआ है, समझ रहे हैं। तो जब आप ऐसे करके जैक को लगाएंगे तो ये इसमें ऐसे में ये जो लोहे का मैंने दिखाया वो फंस जाएगा, जिससे क्या होगा, आपकी कार जो है बिल्कुल स्टेबल रहेगी, जैक से गिरेगी नहीं। ठीक है, जैक से गिरेगी नहीं। और गलती से कभी किसी यहाँ या कहीं फाइबर पार्ट में अपना लगाएं, लगने का तो लग जाएगा लेकिन वो सही नहीं रहेगा। हो सकता है आपका वो फाइबर पार्ट जहाँ आप लगाएं वहाँ आपकी कार डैमेज हो जाए, या फिर गलती से स्टेबल ना हो और आपके पहिया चेंज करते समय गिर जाए तो आपको भी चोट लग सकती है और गाड़ी को भी नुकसान हो सकती है। तो पहले आप यहाँ पे लेके अपने, ये है ना, यहाँ पे लेके इसे उल्टा कर दिया। ये जो है ये इसको धीरे धीरे ऐसे खोलते हुए, ऐसे इसको बढ़ाते हुए, देखिए ऊंचा हो रहा है ना, ये देखिए ऊंचा होगा। मैं ऐसा करूँगा, पहले आप इसको उस ग्रूव में, उस लोहे के पार्ट में फंसा दें, उसके बाद इसका इस्तेमाल करते हुए और इसका इस्तेमाल करते हुए जैक को उठाएं जिससे गाड़ी ऊपर होगी, वो भी मैं दिखा देता हूँ। अभी फिलहाल ग्रुप में इसको फंसा देता हूँ, फिर इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो भी बताता हूँ मैं आपको। दोस्तों मैंने जैक लगा दिया है, हाथ से भी लगाया है। देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, इधर से दिखाऊँ, नीचे है, ये देख सकते हैं, ये मैंने इस ग्रुप में हाथ से भी फंसाया है। अब इसको उठाऊँगा जिससे कि गाड़ी उठेगी। ठीक है, देख सकते हैं, इसी ग्रुप में मैंने इस दांत, मतलब इस लोहे वाले पार्ट को जैक के ग्रुप में फंसा दिया है, इसके दांत में, जिससे बिल्कुल, मैं पूरा दिखा नहीं पा रहा हूँ, तो ये बिल्कुल फंस गया है, स्टेबल है। अब मैं गाड़ी को उठाऊंगा ना तो गाड़ी की भी कुछ नहीं होगी, गाड़ी स्टेबल भी रहेगा, गिरेगी भी नहीं जैक से। और कोशिश कीजिएगा जैक हमेशा फ्लोर पे लगाएं, जिससे कि उसको भी बेस मिले। जैसे मिट्टी उट्टी या ऊँचे नीचे जगह पे लगाने से थोड़ा सा डिसबैलेंस हो सकता है गाड़ी। तो फिर अब इन दोनों का इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं, इसको ऐसे ही घुसाते हैं और फिर घुमा घुमा के जैक ऊपर करते हैं। क्लॉकवाइज घुमाइएगा जैक ऊपर जाएगा, एंटी क्लॉक घुमाइएगा जैक नीचे जाएगा। लेकिन ये बताइए कि अगर इसको ऐसा लगा के घुमाते हैं तो फिर ये मेरा टच होगा, आपकी गाड़ी में स्क्रैच आ जाएंगे। इसको ऐसे नहीं लगाना है, इसको लगाने का तरीका बताता हूँ मैं। इसको ऐसे लगाइए, और वैसे करेंगे तो मुश्किल भी बहुत होगा। इसको ऐसे लगाना है, और एक सेकेंड दोस्तों, एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी आप पहिया चेंज कर रहे हो ना, तो स्टीयरिंग को आप सीधा रखें, पहिया को सीधा रखें। ऐसा ना कि पहिया इधर घुमाए या उधर घुमाए, तो आपको परेशानी होगी पहिया चेंज करने में, बोल्ट खोलने में, बोल्ट लगाने में, नट लगाने में। आइए मैं जैक लगाना आपको बता रहा था, वो बताता हूँ कैसे लगाना है। आइए जैक की तरफ चलते हैं। तो देख सकते हैं कि मैंने इसमें ये ऐसे फिट कर दिया है, और इसका कैसे घुमाना है, इसको कैसे लगाना है वो मैं बताऊँगा। ये देख रहे हैं, ये टूल जो है, देख लीजिए जैक को, ये टूल देखिए, इस टूल में ये जो होल बना है, ठीक है, आपको इस होल को, ये देखिए, इसमें ऐसे फंसाना है। ठीक है, ये देखिए, जहाँ तक फंसे वहाँ तक आपको फंसाना है, यहाँ तक फंसाना है, और आपको क्लॉकवाइज घुमाना है। देखिए बिल्कुल, देखिए बहुत आसानी से होगा आपको। नहीं तो अगर देखना है, ये देखिए, ये सीधा रखते हुए, एक्चुअली क्या है, मैं थोड़ा वीडियो बना रहा हूँ ना, थोड़ा परेशानी हो रही है। आप लोग जब करेंगे ना तो आपको बहुत ईजी होगा। ये सीधा रखते हुए और इस तरह से ऐसे गोल गोल घुमाना है।
देखिए जैक ऊपर जा रहा है, बहुत आसानी से हो रहा है। जिनको नहीं आइडिया होता है ना, वो बेचारे इसी से इसको ऐसे से गोल गोल घुमाते हैं, बहुत थक जाते हैं, पसीने पसीने हो जाते हैं। और ये देखिए कितना आसानी से हो रहा है, मुझे ज़्यादा दम भी नहीं लगाना पड़ रहा है। और जैक देखिए ऊपर जा रहा है। देख सकते हैं गाड़ी ऊपर जा रही है, बढ़िया ऊपर जा रहा है। ये कितना इजीली हो गया। अगर ये टूल्स आप इस्तेमाल नहीं करना जानेंगे तो टूल्स होते हुए भी आप बहुत परेशान हो जाएंगे। देखिए पहिया जमीन से ऊपर हो गया है, बस इतना काफ़ी है हमें चेंज करने के लिए। तो अब हम जैक उठाना बंद कर देंगे और टूल्स को रखने से देखिए जैक ऊपर उठ गया है, बिल्कुल स्टेबल है, क्योंकि मैंने नीचे के लोहे में इसके ग्रुप को फंसाया था। जैसा कि पहले मैंने आपको बताया। अब देखिए भैया ये ज़मीन से उठ गया है तो आपको बेस नहीं मिलेगा। अगर इस समय आप टाइट नट को खोलने की कोशिश करते हैं, आप बहुत मुश्किल में फंस जाते हैं, क्योंकि अब पूरा लोड जैक पे है। अब अगर आप खोलने की कोशिश करते हैं तो पूरा लोड जैक पे जाता है, हो सकता है आपकी गाड़ी स्लिप हो जाती है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए मैंने चारों नट को पहले ढीला कर लिया जब पहिया ज़मीन पर था, बेस पे था। अब इसे आराम से मैं चारों नट खोल के पहिया निकालूँ। देखिए एक खुल गया, दूसरा भी खुल गया। देखिए बहुत आसानी से हो रहा है। तीसरा भी खुल गया और एक बड़े आसानी से खुला, क्योंकि ऑलरेडी मैंने पहले ढीला कर रखा था। चौथा भी खुल गया। अच्छा, लगाते समय दोस्तों ध्यान ये रखना है कि आपको डायगोनली नट लगाने हैं। जैसे आपने अगर ये लगाया तो इसके सामने वाला लगाएं, दोनों को टाइट करें, मतलब हल्का हल्का, फिर इसको टाइट करें तो इसको टाइट करें, मतलब चारों ढीला ढीला लगा लीजिए, लेकिन टाइट करना है आपको ये, जिससे कि आपका पहिया बिल्कुल सही अलाइनमेंट में टाइट होगा। चारों निकाल लिया है मैंने, इसे साइड रखते हैं और फिर पहिया निकाल के और जो स्टेफनी वाला पहिया मैंने निकाला है वो लगा देंगे इसमें। देखिए मैं पहिया निकाल दूँगा और आराम से निकल जाएगा, क्योंकि ये जैक पे है। थोड़ा सा हिला डुला के दोस्तों इसे नट खोलने के बाद बस हिला डुला के थोड़ा सा अंदर रहेगा, थोड़ा सा फंसा हो सकता है, तो हिला डुला के आपको इसे निकाल लेना है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरह से निकाल लेना है। जब आपका टायर पंचर हो तब भी इसी तरह से आपको पहिया चेंज करना है। तो मैं इसको रख देता हूँ साइड। और हम तो स्टेफनी जो स्टेफनी निकाला था मैंने उसे लगा दूंगा। बस कुछ करना नहीं है आपको, उसी तरह से इसको फंसा देना है इसके बोल्ट में देखते हुए। थोड़ा सा आपको उठाना है और आपको ये देखिए, ये देखते हुए इस तरह से चारों फंसा देना है। अब ज़्यादा मेहनत काम नहीं, चारों बोल्ट को टाइट कर देना है और जैक हटा देना है, आपका काम हो जाएगा। तो मैं दिखाता हूँ दोस्तों। तो ये चार जो नट हैं ये चार लगा देंगे। ये देखिए ये पार्ट अंदर रहेगा और ये प्लेन पार्ट बाहर रहेगा, जिससे कि बिल्कुल ये फिट हो जाए अंदर। तो पहले हाथ से लगा देते हैं। दोस्तों चढ़ के एकदम टाइट नहीं करना है, नहीं तो फिर अगली बार चेंज करना की जब जरूरत पड़ेगी तो बहुत मुश्किल होगी खोलने में उसे। बहुत ज़्यादा ऐसे होते हैं कुछ लोग लगाने के बाद उसे पैरों से चढ़ के बहुत ज़्यादा टाइट कर देते हैं, उतना नहीं करना है। ठीक है, आप हाथ से ज़्यादा नहीं यूज़ करना चाहते हैं, थोड़ा सा पैरों का इस्तेमाल कीजिए, लेकिन एकदम से ज़्यादा एकदम टाइट नहीं कर देना है। अब जैसा कि मैंने बताया था आपको डायगोनली टाइट करना है। ये टाइट कीजिए, थोड़ा थोड़ा ये, फिर थोड़ा ये, थोड़ा ये, ऐसे ऐसे डायगोनली टाइट करना है। मैं आपको दिखाता हूँ। हाथ से पहले टाइट कर लीजिए। देखिए मैंने ये टाइट किया थोड़ा, फिर थोड़ा ये टाइट करूँगा। ठीक है,
इसी तरह से थोड़ा टाइट करने के बाद जैक उठाने के बाद फाइनल टच जो देना होगा, फाइनल टाइट करना होगा वो जैक उतारने के बाद, क्योंकि अभी देखिए अगर मैं घुमाता हूँ तो पहिया भी घूम रहा है ना, तो अभी ये ज़मीन से उठा हुआ है इसीलिए ऐसा हो रहा है। फाइनल जो टाइट करेंगे आप जैक उतारने के बाद करेंगे। जैसे मैंने ये थोड़ा टाइट किया, अब ये करूँगा, तो जितना हाथ से टाइट कर सकते हैं कर लीजिए, फिर जैक हटा दीजिए और फाइनल आप जब पहिया ज़मीन पर है तब कर दीजिए। ठीक है, अभी फाइनल मैं टाइट नहीं करूँगा, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं किया, टाइट करूँगा जब जैक उतार दूँगा। आपको जैक उतारना भी बताता हूँ। अब जैक लगाने से तो जैक उतारना काफ़ी आसान है, लेकिन धीरे धीरे उतारना है आपको। ये भी उसी तरह से करना है जैसे जैक लगाए थे। ये देखिए, इसको इस तरह से फंसाएं और ये जो होल है इसको इसमें फंसाएंगे, जैसे लगाया था हम लोग वैसे ही उतारेंगे और सीधा रखते हुए एंटी क्लॉक घुमाना है। क्लॉक वाइज में जैक लगता है, ऊपर जाता है, एंटी क्लॉक में नीचे उतरेगा। देखिए नीचे उतर रहा है, ये देखिए इधर आप देख सकते हैं भैया नीचे आ रहा है। अब ये हाथ से मैं जैक नीचे कर रहा हूँ, देखिए नीचे करके निकाल दूंगा और वापस अपने डिक्की में स्टेपनी और जैक को आप रख लीजिएगा, मैं भी रख लूँगा। ये देखिए निकल गया, इसे अभी साइड रखता हूँ, बाद में करूँगा, मैं मेन काम दिखा दूँ। इस तरह की अभी मैंने पूरा बोल्ट टाइट नहीं किया था, तो अब जब ज़मीन पे आ गया है गाड़ी पहिया तो इसको बेस मिल जाएगा थोड़ा टाइट। सॉरी मैं खोलने लग गया था। क्लॉक वाइज टाइट होगा, एंटी क्लॉक वाइज खुलेगा। देखिए अब बेस मिल रहा है टाइट करने में। थोड़ा पैरों का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं कि एकदम से टाइट हो जाए। मैं भी करूँगा थोड़ा सा। ठीक है, थोड़ा थोड़ा करना है, बहुत नहीं, चढ़ चढ़ के नहीं करना है। दोस्तों ये हो गया है, क्या चेंज हो गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूँगा आपका आंसर करने का। और दोस्तों आपके लिए इतनी मुश्किल से वीडियो बनाता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियो मेरे जो भी आए आपको पता चले, और अपने दोस्तों में, रिलेटिव में, फ्रेंड्स में शेयर करें। अच्छा, इस पर फाइनल जो कवर था मेरा वो लगाना बाकी है, मैं लगा के कोशिश करता हूँ, देखता हूँ लगता है कि नहीं लगा तो कोई बात नहीं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन लग जाए तो अच्छा है। दोस्तों मेरे चैनल पे आपको डे टू डे लाइफ में जो भी परेशानी आती है उसी से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलेंगे। तो अब अच्छा इसको लगाना दिखाता हूँ मैं। ये देखिए ये जो कट है, ये देखिए ये जो है ना थोड़ा सा अंदर है बाकी सारों से, है ना। तो ये आपको फिट करना है जहाँ आपका ये नोजल है जिससे कि हवा भरता है, उसको आपको इस पर ऐसे फिट करना है। लगाने का तरीका बता रहा हूँ, देखिए, जिससे कि ये जो है वो बाहर रहेगा। नहीं तो आप जैसे कहीं और फिट करने की कोशिश करेंगे तो नहीं होगा। तो ऐसे आपको फिट करना है जिससे कि ये नोजल हवा भरने वाला बाहर रहे, और फिर इसको बस प्रेस कर देना है। देखते हैं लगता है कि नहीं, थोड़ा सा दिक्कत तो होगा, लेकिन मुझे लगता है लग जाना चाहिए। दोस्तों देखिए लग गया है, लग गया है। देखने में ख़राब लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं, इसे तो चाहे आप मार्केट से खरीद के चेंज भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैं समझाना चाह रहा हूँ वो आप समझे होंगे, और आपको भी मतलब मैंने जो बताया है वो आपके काम अगर आ गई तो मेरी वीडियो सफल है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।